बार बार खांसी जुकाम से परेशान हो गए हैं, ठंडी चीज़ें खाते ही नाक बहना शुरू हो जाती है, तो इस बार दवा नहीं आजमाइए गांव का आजमाया हुआ देसी नुस्खा गिलोय और तुलसी का काढ़ा। कैसे बनाएं वो समझिए। 5-6 तुलसी के पत्ते लें, एक छोटी गिलोय की डंडी या 1 चम्मच सूखा गिलोय पाउडर, आधा चम्मच अदरक का रस, थोड़ा सा काली मिर्च, 1.5 गिलास पानी में सब कुछ डालकर उबालें। जब पानी आधा बचे तो छान लें। रोज़ सुबह खाली पेट या रात को सोने से पहले शहद मिलाकर पी सकते हैं स्वाद के लिए। जुकाम और गले का खराश तुरंत राहत, इम्यूनिटी बढ़ाए, पेट भी साफ रहेगा। ना साइड इफेक्ट, ना महंगी दवा, सिर्फ देसी तरीका, सीधा गांव से ज्ञान। ऐसे ही और नुस्खे चाहिए तो चैनल गांव से ज्ञान को अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक ज़रूर करना।